किस तरह की खुशी और किस तरह का प्लान है हिमाचल प्रदेश सरकार का उनको सम्मानित करने का? हम बहुत प्रसन्नता और गर्व महसूस कर रहे हैं। विजय कुमार ने अपने ज़िले का, अपने प्रदेश का और देश का नाम सारी दुनिया में ऊंचा किया है। पहले भी उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है, चाहे एशियन गेम की बात हो, चाहे कॉमनवेल्थ गेम्स की बात हो। 7 गोल्ड मेडल वो पहले जीत चुके हैं और इस बार सिल्वर मेडल जीतकर देश का भी और प्रदेश का नाम ऊंचा किया है। मैं पूरी प्रदेश की जनता की ओर से, प्रदेश सरकार की ओर से उन्हें बधाई देता हूं। हम उन्हें जो वो वापस आएंगे सम्मानित भी करेंगे। 15 अगस्त को हिमाचल गौरव से सम्मानित करेंगे और 1 करोड़ रुपए का उनको इनाम भी दिया जाएगा। Friend to Jyotsna Suri as well. You can speak to her if you want. Okay. It's a great honor for Himachal Pradesh and for the country as well that the shooters have done it again and brought the second medal for India. And I'm more delighted because Vijay Kumar hails from Hamirpur in Himachal Pradesh, which is my home district, and it's a great honor for Himachal and for the country as well. We're a young shooter from the Indian Army. He has done well and won the silver medal for the country. इस इवेंट में नेशनल रिकॉर्ड 586 है, वो मेरा शूट किया हुआ है पाकिस्तान में लास्ट ईयर का। एंड इसमें करंट रिकॉर्ड था 565 का और अभी 588 का है।